ये तो इतना सारा ब्लैंकेट्स एंड कवर भी है। अब क्या पता है, आई मीन ये पानी जो है इतना स्लो निकलता है, जैसे वो बच्चे सुसु नहीं करते इस तरह, तो ऐसे करना पड़ता है थोड़ा जल्दी हो जाए। तो जल्दी होता ही नहीं सच में बताओ। यहाँ पे 3 बाल्टी पानी डालना पड़ेगा, तो 2 बाल्टी हो चुका है अभी, और 1 बाल्टी है देखते हैं। गधा जिस लग रहा है मेरा बाल ना बहुत बेकार लग रहा है मुझे। आप सब लोग बताओ, मतलब आप कितने बजे नहाते हो? मैं जब नहाता हूँ ना, मतलब आपको पता चलेगा मैं कितने बजे नहाता हूँ, तो बात करना बंद कर दो मुझसे। मैं बहुत आलसी हूँ एंड अभी ट्राई कर रहा हूँ कि आलस जो है पूरा निकालने के लिए, समझे? पता नहीं है फोन फोन में पानी गिर गया तो फोन गया मेरा, और वीडियो नहीं बना पाऊंगा। एक बार खराब हो चुका, फिर से अभी खराब हो गया तो गया आराम से। मैच स्टार्ट हो चुका है, आई मीन 5 बाल्टी पानी गया है इसमें, और भी कपड़े हैं इसको भी धोना है। कितना गंदा निकला, इतना कपड़ा जो है हाथ में साफ करने से मतलब कितना तकलीफ होगा। मेरी मम्मी करती है, मतलब बड़े बड़े कंबल हाथ में धो लेती है। अरे उनका आता है, आई मीन पता नहीं थकते या फिर नहीं थकते होंगे, लेकिन आदत है ना उनका धोने का, तो धो लेते हैं। मैं कभी घर जाऊँगा तो मैं दिखाऊंगा कि मम्मी कैसे धोती है कपड़े, ठीक है? धो लेता हूँ। उस दिन मैंने बहुत सारा शूज़ धोया, ठीक है, यहाँ पे रख के घिस घिस के धोया, मतलब मज़ा आया। लेकिन ये जो हाथ है ना मेरा, इतना दर्द हुआ कि पूछो ही मत, मतलब बहुत ही दर्द हुआ। उस दिन का मैं वीडियो बनाना चाहता था कि शूज़ साफ करना, एंड मैंने नहीं बनाया, लेकिन नेक्स्ट टाइम कब और कभी धोऊंगा तो मैं ज़रूर बनाऊंगा और दिखाऊंगा आप लोगों को, ठीक है? देखो कितना गंदा पानी आ रहा है, गंदा। अरे मैं वीडियो बना रहा हूँ इसका, धोने के लिए मुझे 3 घंटा लग चुका, लेकिन अभी तक धुला नहीं है। मम्मी होती तो आधा घंटा में धो लेती। अरे यार ये कब खत्म होगा? नहाना भी है, शाम हो चुका है, 5 बजने वाला है। गिर गया साला। तो हेलो गाइस, क्या कर रहे हैं आप सब लोग? मैं अभी मतलब कपड़े जो थे उनको अभी साफ किया, ठीक है, एंड अभी मैं नहा के आया हूँ। आप देख ही पा रहे होगे कि बाल गिला है मेरा। अभी छत पे गया, सुखा के आया, ठीक है। अभी भाई पूरा सोना है, मस्त नहा धो के आ गया। अभी मैं सो जाऊंगा पूरा, कल सुबह उठूंगा, मस्त एक वीडियो, ठीक है? चलो बाय।